फाइनली हमने इस कंप्रेसर को धो के साफ कर लिया है। वक्त आ गया इसे चेक करने का। पहले तो इस कंटिन्यूटी टेस्टर से चेक करेंगे क्या ये कंप्रेसर सही है या खराब है। तो पहले तो हम सभी टर्मिनल को चेक कर लेते हैं, ये कॉमन और ये रनिंग। तो रनिंग में तो बता रहा है कि चल रहा है, सही है, तो स्टार्टिंग भी सही है। तो बॉडी अर्थ चेक कर लेते हैं। बॉडी अर्थ नहीं है कंप्रेसर, तो 50% लगभग ठीक है। मीटर से चेक करते हैं। यहाँ पर हमने